हमार बियाह करा था, पूरा गांव में चली ना तो लोग कहने की लड़ुआ एक बियाह ना होता, हमार चलन मुसियार हो गई। मुझे ठल्लू के नाम से जानते हैं, लालधारी के नाम से जानते हैं, इच्छाधारी के नाम से जानते हैं, तो मेरा कई नाम। और एक सीरियल हिट हुआ था जो मेरा मोटू पतलू, जो मोटू का आवाज आता था। तो आप लोगों का प्यार था कि वहाँ तक। अच्छा, मोटू पतलू में आपने ही मोटू का रोल। अरे वाह, क्या बात तो है। मोटू का जो आवाज था वो समोसा समोसे खिलाओगे दिमाग का बत्ती जलेगा, ओहो चोर कैसे घुस गया, 1 मिनट चोर को मुझे भगाना है। कॉमेडियन एक्टर हैं जो जैसे भी लोग हैं जो हंसाते हैं ना, वो अंदर से बहुत टूटे हुए होते हैं, अंदर से बहुत रोते हैं। नाम मेरा नाना पाटकर है, आ गया मेरे मौत का तमाशा देखने। अच्छा हंसता रहो, खुश रहो। और आता है कि जब आपका सब कुछ चाहत बनी हो, बहुत कुछ करने को मन कर रहा हो, लेकिन एक समय आता है कि इंसान टूट जाता है। कभी आपके साथ ऐसा पल हुआ जो आपको टूट गया हो? देखिए, आप जब टूटने की बात कही है तो मेरा रोआ खड़ा हो गया है, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, देख सकते हैं। फिल्म मेरी आई, नाम था लैला मजनू, चिंटू जी का। तो लैला मजनू जब चिंटू जी की आई, उसके बाद से तो फिल्म अंबार लग गया, बहुत सारे फिल्में आने लगी, क्योंकि वो हिट चला गया ना, उसका टिकट नहीं मिल रहा। जैसे कि अरे मिश्रा, पप्पू, गजोदर, तो वो उनका जैसे था, तो उस तरह मेरा गप्पा चाट ठेले पे लगाना शुरू किया। गांव-गांव में ठेला लेकर के गुलगप्पा चाट, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, तकलीफ किसको नहीं है। बहुत दिनों से आप लोग ये सोच रहे थे कि सिर्फ और सिर्फ राजनीति और सिंगिंग के मामले में हम लगातार आपको वीडियो दिखा रहे हैं, लेकिन आज एक ऐसे शख्स से मिलवाएंगे जो कई ऐसे फिल्मों में अपनी एक प्रतिभा दिखाई हुई है, और ख़ास करके एक बहुत तेज़ी से फिल्म चल रही थी, आपने देखा होगा, खेसारी लाल जी थे उसमें, और बहुत सारे एक्टर थे। लेकिन आज मैं जिसका इंटरव्यू लेने जा रहा हूँ, ऐसी शख्स जो कभी गोलगप्पे से शुरुआत की और आज सोशल मीडिया के बादशाह बनने की कोशिश कर रहे हैं। कोशिश ही नहीं बल्कि जानते हैं कि जब आप कोई व्यक्ति कोई भी कलाकार जब टीवी पे आ जाए तो कहीं ना कहीं वो समझ लेता है कि मैं एक अच्छा कलाकार हूँ। हमारे साथ मौजूद है एक ऐसे शख्स। सर, आपका स्वागत है। नमस्कार, आपका भी स्वागत है। बहुमूल्य समय आपने दिया मुझे यहाँ पर रख के, और मैं जितने भी दर्शक लोग हैं यहाँ पे देख रहे हैं या सत्या न्यूज को, मैं धन्यवाद कहूँगा, और इसे देखते रहिएगा, प्यार देते रहिएगा। सबसे पहले सर आपका छोटा सा परिचय जानेंगे कि आप क्या नाम है, कहाँ से हैं आप? मेरा नाम साहब लालधारी है, और कुछ लोग मुझे ठल्लू के नाम से जानते हैं, लालधारी के नाम से जानते हैं, इच्छाधारी के नाम से जानते हैं। तो मेरा कई नाम है। मैं बनारस से हूँ, और असली घर तो मेरा गाजीपुर है, लेकिन मैं बनारस। गाजीपुर में कहाँ से? बीमा पार। गाजीपुर से आप हैं, और गाजीपुर से एक और ऐसे शख्स को मिलवा दिए। अभी मैं धीरे धीरे गाजीपुर के शख्स को मिलवाने जा रहा हूँ। और अभी आपने देखा मोहन राठौर का, उनको भी गाजीपुर से है, नीरज लाल रेहुआ को भी जानते ही हैं, प्रवेश लाल जी भी वहीं से हैं, और बहुत सारे कलाकार गाजीपुर से उभरते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन सर के बारे में नहीं पता था कि कोई ऐसा ठल्लू नाम का कलाकार जो खेसारी लाल के साथ कॉमेडी करते हैं, और वह भी गाजीपुर से है। सर, अभी आपने जब शुरुआत की तो वो कैसे शुरुआत रही, थोड़ा सा आपके बारे में जानिए। देखिए, मेरी जो शुरुआत हुई है, समझिए जो संघर्ष मैंने किया, और वो संघर्ष एकदम बहुत ही कठिनाई वाला संघर्ष था। हम गरीब परिवार से थे, और गरीब परिवार से जब मैं था तो गुलगप्पा चाट ठेले पे लगाना शुरू किया। गांव-गांव में ठेला लेकर के गुलगप्पा चाट बेचते रहे। अभी भी आज जाकर के पता कर सकते हैं, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। आप बनारस आकर के किसी से पूछिएगा, मैंने कैंट स्टेशन से आकर भोजूबीर, तो लोग बताएंगे कि नहीं, सावलाधारी गुलगप्पा ही बेचता था पहले। बनारस में ही बेचता था मैं। तो यहाँ पे मैं गुलगप्पा चाट बेचा, तो कुछ लोग उधार खा के चले जाते थे। हाँ, तो बड़ा तकलीफ होता था कि मैं मटर कहाँ से लाऊं, इमली कहाँ से लाऊं, और गुलगप्पा बनाने और छोला बनाने वाला सामान कहाँ से लाऊं, आलू कहाँ से लाऊं। तो वो अपना दुकान छोड़ करके मैंने ड्राइवरी किया। एक ड्राइवरी स्टार्ट जी, ड्राइवर में बना, और एक 4 व्हीलर में गाड़ी चलाता था। चेयरमैन साहब थे कोयलियर के, अवध नारायण सिंह, अब नहीं रहे इस दुनिया में। मैं उनको याद करता हूँ आज भी, उनके आत्मा को माता रानी भगवान शांति दें। तो उनके यहाँ गाड़ी चलाया। 2009 तक मैं गाड़ी चलाया उनका, 2002 से लेकर के 2009 तक गाड़ी चलाया। 2009 में मैं सोचा कि जाके सिंगिंग ही सीखूं।
तो एडमिशन दे करके जो 800 रुपया फीस, एडमिशन फीस और 300 रुपया महीने हुआ करता था, तो जा करके जैसे ही दिया और 3 दिन सीखा मैं। 3 दिन वो सारे गामा पा, तो 3 दिन सिखाए। तो कुछ लड़के और रहते थे, लड़के लड़कियां रहते थे ना, तो जब मैं बोलता था सा रे, तो लोग कॉमेडी समझते थे, तो हंसी उड़ाते थे मेरा। तो हमने छोड़ दिया, 3 दिन किया मैंने, छोड़ दिया कि नहीं ये नहीं करेंगे। तो अपना सोचा कि मैं अब कॉमेडी ही करूंगा। तो 2009 में हंसी का अखाड़ा महुआ टीवी पे जो शो आता था, रियलिटी शो, तो उसका ऑडिशन दिया। 7000 लड़कों में से बनारस में मैं सिलेक्ट हुआ, उसका फाइनलिस्ट हुआ मैं। हाँ जी। तो उस फील्ड में जब गए थे तो किस तरह से आप कॉमेडी करते थे? स्टैंड अप कॉमेडी हुआ करती थी या कुछ? नहीं, स्टैंड अप कॉमेडी जिसे आज हमारे बीच नहीं है, हमारे परम गुरुजी राजू श्रीवास्तव जी, हम उनको याद करते। तो उनका एक कैसेट में देखा करता था, तो उनके जैसे कि अरे मिश्रा, पप्पू, गजोदर, तो वो उनका जैसे था, तो उस तरह मेरा भी था। बहुत चीजें अभी बातें हैं, अभी तो कॉमेडी आप लोग को सुना, 2 लाइन को सुनाता हूँ खाली, जिसे नाना पाटेकर साहब नाम मेरा नाना पाटेकर है, आ गया मेरे मौत का तमाशा देखने, अच्छा हंसता रहो, खुश रहो, मस्त रहो। ये नाना पाटेकर साहब, हमारे गुरुजी जॉनी लीवर साहब, क्या बात है, क्या हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है, इसी तक करते रहो, वाह वाह मेरे छोटे छोटे बच्चे, रे वाह वाह। ये हो गया तमाम ऐसे। और एक सीरियल हिट हुआ था जो मेरा मोटू पतलू, जो मोटू का आवाज आता था। अच्छा। तो आप लोगों का प्यार था कि वहां तक। अच्छा, मोटू पतलू में आपने ही मोटू का रोल? अरे वाह, क्या बात तो है। मोटू का जो आवाज था वो, समोसा समोसे खिलाओगे दिमाग का बत्ती जलेगा, ओहो चोर कैसे घुट गया, 1 मिनट चोर को मुझे भगाना है। तो ये सब चीजें वहां से शुरुआत हुआ और यहाँ तक। फिर उसके बाद 2011 में लाफ्ट एक्सप्रेस, संजय मिश्रा जी जो हिंदी के हैं, तो वो जज हुआ करते थे, तो उसके मैं विनर हुआ। फिर 2014 में मैं फिल्म लाइन में कदम रखा जी। पहली फिल्म आपको कौन सी मिली? मेरी पहली फिल्म थी लब के सौदा। उसमें कौन एक्टर थे? उसमें नए सब गांव के लोग नहीं होते हैं, चंदा उतार के चंदा उतार के काम करना शुरू कर। हाँ, तो चंदा उतार के वो काम चला था। तो पहली फिल्म थी मेरी, लेकिन अच्छा लगा मुझे। वो फिल्म आई भी मार्केट में, मैं मजाक समझ रहा था, लेकिन वो फिल्म आई और अच्छा चली। फिर उसके बाद दुल्हा हिंदुस्तानी, आलोक कुमार सूर संग्राम जी के जो विजेता है वो हीरो थे, और मैं उसमें उनके दोस्त का कैरेक्टर किया था। महमूद आलम जी उसके डायरेक्टर थे। कुशीनगर में शूट हुआ था, तो वो फिल्म अच्छा चला। फिर उसके बाद मेरी सबसे बड़ी फिल्म आई, सबसे बड़ी फिल्म मेरी आई, नाम था उसका लैला मजनू, चिंटू जी का। तो लैला मजनू जब चिंटू जी की आई, उसके बाद से तो फिल्म अंबार लग गया, बहुत सारे फिल्में आने लगी, क्योंकि वो हिट चला गया ना, उसका टिकट नहीं मिल रहा था। हाँ जी, बिहार में इतना। फिर उसके बाद मेरा आया शहंशाह, रवि किशन जी का। फिर उसके बाद आया बैरी कंगना 2, रवि किशन जी का। फिर चिंटू जी का आ गया ससुरा बड़ा सतावाला, उसमें भी मैं हूँ, और वो भी फिल्म सुपर हिट गई। तो फिर उसके बाद लाइन से लाइन चलता गया। फिर खेसारी जी का आ गया ना, खेसारी भैया का आ गया। फिल्म का नाम था, पहला था खेसारी जी का वो बाप जी। अच्छा, बाप जी में भी आप थे उसमें? हाँ, तो बाप जी भी फिल्म जो मेरी सुपर डुपर हिट गई। फिर उसके बाद आया डोली सजा के रखना, वो भी बम्पर सुपर हिट। तो कहे कि मतलब ये जो दर्शक हमारे जो भगवान है ना, ये प्यार दे रहे हैं तभी मैं कुछ कर पा रहा हूँ, नहीं तो औकात नहीं है कि मैं कुछ कर पाऊँ। एक दौर आता है कि जब आपका सब कुछ चाहत बनी हो, बहुत कुछ करने को मन कर रहा हो, लेकिन एक समय आता है कि इंसान टूट जाता है। तो कभी आपके साथ ऐसा पल हुआ जो आपको टूट गए हो? देखिए, आप जब टूटने की बात कही है तो मेरा रोआ खड़ा हो गया है, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, देख सकते हैं। क्योंकि टूटने की जब समय आया था तो मैं एक बार छत से कूदने जा रहा था। मैं इतना टूट चुका था, मेरे साथ ऐसा चीज़ हुआ, हादसा इतना टूट गया था कि वो चीज़ मैं बयान नहीं करना चाहता हूँ, मैं भूलना चाहता हूँ, और कुछ भूल चुका था, लेकिन आपने ताज़ा कर दिया। लेकिन फिर भी मैं कहना चाहूँगा कि आप ऐसे कलाकारों को देख करके, आर्टिस्ट को देख करके, बहुत सारे ऐसे दर्शक हैं जो उनकी ज़िंदगी में आता है, जब आप कामयाब हो सकती है तो ये क्यों नहीं। तो ज़रूर आपसे नहीं, खाली इतना जान जाइए कि जितने भी कॉमेडियन एक्टर हैं, जो जैसे भी वो लोग हैं जो हंसाते हैं ना, वो अंदर से बहुत टूटे हुए होते हैं, अंदर से बहुत रोते हैं। वो कहीं कोने उन्हें पकड़ करके अपना पकड़ के रो लेते हैं कि किसको मैं समझाऊं, किसको मैं बताऊं, किसको क्या कहूं मैं। हाँ, लेकिन बहुत टूटे हुए इंसान होते हैं। लेकिन आप लोग का चेहरा देख करके, यानी कि हंसी देख करके कि मेरे वजह से आप लोग को हंसी आ रहा है, तो सब छुपा लेकर हंसी लेता है। मैंने एक ट्रेलर देखा था,
रढ़ुआ, हाँ, उस गाने की बोल थी रढ़ुआ। हाँ जी। तो रढ़ुआ गाना बनाया तो उसमें किस तरह से बोल थी, थोड़ा सा दर्शकों तो उसमें बता रहे हैं कि रड़ुआ जो है मैं एल्बम नहीं करता था, पहले एल्बम किया था, 1-2-3 गाने मैंने एल्बम किया था, लेकिन मैंने बीच में छोड़ दिया, कई साल छोड़ा मैं। तो हमारे एक स्टूडियो है बनारस में जिसका नाम है काशी म्यूजिक वर्ल्ड। काशी में जो हाँ, काशी म्यूजिक, प्रेम भैया इसके, प्रेम यादव जी इसके ये प्रोड्यूसर है, मैंने मालिक है स्टूडियो के। और बच्ची यादव जी है जो है उसके करता धरता है, मैंने पूरा वीडियो डायरेक्टर है वो है। तो उन्होंने कहा है कि भैया आप फिल्मों में आ रहे हैं तो आपको लोग दर्शक कॉमेडी एल्बम में भी देखना चाहते हैं। तो मैंने कहा क्या बात की, बोले हाँ मैसेज आ रहा है, कुछ चीज़ें आ रही हैं, हम कि चलिए आपका आदेश से रखो। फिर जब दर्शक बोल रहे हैं, क्योंकि दर्शक मेरे ही भगवान है, तो जब दर्शक बोल रहे हैं तो करना पड़ेगा। तो मैंने एक एल्बम शुरू किया है, काशी म्यूजिक वर्ल्ड से ही ये आ रहा है, आप लोग सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन घंटी, काशी म्यूजिक वर्ल्ड के नाम से सब्सक्राइब कीजिएगा। और उसमें पहला मेरा एल्बम आया है, अभी परसों लॉन्च हुआ, लेकिन अच्छा चल रहा है। उसमें मैं डायलॉग बोला हूँ, ए बाबू ए हमार बियाह करा था, पूरा गांव में चली ना तो लोग कहने की रड़ुआ एक बियाह ना होता, हमार चलन मुसियार हो गई, हम का करी। तो उसमें गाना है, कहिया करैबा बियाह बाबूजी, हमर कहिया करैबा बियाह बाबूजी। तो ये गाना है। फिर भी दूसरी गाना आ रहा है कि हमार पतर की रे हमार खुल जाता नाड़ा, अच्छा, पतर की रे हमार खुल जाता नाड़ा, मतलब हिट गाने आ रहे हैं उससे। अच्छा। तो आप लोग सब्सक्राइब करेंगे जब ना, तभी देख पाएंगे। आपको बड़े बड़े मंचों से मुझे पुरस्कार मिला है, मेरे घर में चलिए देखिए पूरा फूल भरा हुआ है, बक्सा भी भरा हुआ है, और जो अलमारी है सब उसको भरा हुआ है। तो मिला है, सब लोग का प्यार मिला है मुझे, अवार्ड वार्ड सब मिला है। और बड़े बड़े मंचों पे जाकर के मुझे मंच पे बुलाया जाता। पहले मैं स्टेज शो ज़्यादा करता था, जब मैं महुआ टीवी लैपटॉप एक्सप्रेस का विनर बना तो मुझे कानपुर, पटना या विदेशों में, मॉरिशस तक मैं प्रोग्राम किया स्टेज शो, मैं मॉरिशस तक ये प्रोग्राम किया है। तो मुझे हर जगह मिलता था, वो सब सिस्टम मिलता था। तो मैं यही कहूँगा दर्शकों से, हमारे जो भगवान है उनसे यही कहूँगा, बारंबार कहूँगा कि अगर आपको हंसाते हंसाते मैं मर भी गया ना, अगर मैं मर जाऊं तो मुझे बहुत खुशी होगा, मेरे आत्मा को शांति मिलेगा कि मैं अपने भगवान को, अपने जो पब्लिक लोग हैं इनको हंसाने के चक्कर में आज मैं दुनिया छोड़ा हूं, यानी दुनिया से उठ गया हूं। तो मेरा आत्मा खुशी तृप्त हो जाएगा। बस हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, तकलीफ किसको नहीं है।